मान लीजिए यहाँ पे किसी जैसे घायल आदमी को आप यहाँ से उतार करके निकाल रहे हैं, हमने एकदम परफेक्टली उसको वहाँ पे जैसे लिटा के आपने बांधा था, बहुत अच्छे से दिख रहा था, पर टेक्निकली हो सकता है आपको लगे कि नहीं लिटाते समय या स्ट्रेचर को लगाते समय थोड़ा सा दाएं अच्छे से उसको करना है, या फिर किसी को आप जैसे सीढ़ी से ला रहे हैं या सीढ़ी से नीचे उतार रहे हैं, जब आप खुद से देखिएगा तो आपको समझ में आएगा कि क्या यदि कोई माइन्यूट थोड़ी सी कमी रह गई हो या उसमें और ज़्यादा अच्छा वैल्यू एडिशन जिसको आप बोलते हैं अगली बार के लिए या रियल लाइफ सिचुएशन के लिए आप करना चाहें, वो सारी चीज़ें इसमें आप कर सकते हैं। ऑल इन ऑल इट वॉज वेरी गुड डेमो और आप लोगों ने सिंसियरली किया है। और इस प्रकार के डेमो मतलब ये तो एक पूरा का पूरा डिपार्टमेंट के रूप में जो अथॉरिटी है उसने बोला और अमन ने पूरे स्टेट वाइज पूरी जगह अमन किया है, सभी जगह अमन किया हुआ है। लेकिन समय समय पे अपने होमगार्ड लाइन पे या डिविजनल ऑफिस में यहाँ पे आप लोग का होते रहना चाहिए। क्या होता है इससे अपना रिदम बनाना, कोई भी चीज़ जैसे अपन बोलते हैं ना पुलिस में सिपाही को जब हथियार दिया जाता है तो उसको हथियार चलाने से पहले उसको ड्राई प्रैक्टिस कराते हैं कि वो एम लेगा, खाली ट्रिगर दबाएगा, खाली ट्रिगर दबाएगा, परफेक्शन उससे आता है, खाली गोली चलाने से नहीं आता। तो एंड टाइम पे जब चलाना होता है तो सही चलाता है। नक्सल एरिया में भी आप मतलब अभी से शुरू की है को तुरंत बोल्ट ड्राई प्रैक्टिस करना, फायर करना, वो सारी चीज़ें उसी प्रकार की आपकी पूरी एक्टिविटी, चाहे वो नाव से पानी वाले बचाना या इवन जो अपने पास वो था अंडर वाटर स्विमर जो भी था, अगर वो उसके पास उसके इंस्ट्रूमेंट हैं तो उसको भी समय समय पे आते रहना चाहिए कि पानी में किस डेप्थ तक जा रहा है, क्योंकि एकदम अचानक जाएगा तो भी रिस्क है। तो उसको भी प्रैक्टिस होनी चाहिए कि मैं कितने डेप्थ तक जा सकता हूँ। इसका एक बडी तैयार होना चाहिए, तो 2 बडी हैं तो उनके भी अपनी प्रैक्टिस होनी चाहिए। जैसे आप निकल करके आए तो फिर बीच में कभी कभार आपको वहाँ पे सूट पे लगा करके कर लेना चाहिए। उससे क्या होता है अपना खुद का कॉन्फिडेंस बना रहता है कि अल्टीमेटली क्या होगा, ये परिस्थितियाँ बहुत कम आती हैं। अपन भी चाहेंगे कि ऐसी परिस्थिति ना आए। रियल लाइफ में कोई नहीं चाहेगा कि अचानक ऐसा कोई घनघोर टाइप की जो आपदा आ पड़े और उनको निपटाना पड़े। लेकिन अगर यदि आ जाती तो वो आपके लिए बड़ा ही सीमित, जिसको बोलते हैं ना, एक छोटा सा विंडो देता है कि एकदम आग लग गई है, अब आपके पास 1 घंटे के अंदर सब कुछ करना है, आधे घंटे के अंदर सब कुछ करना है, आप फैल रही है, अब लोग हैं उनको निकालना है, कैजुअल्टी भी ना हो। तो उस समय में जितना प्रैक्टिस किए रहोगे वही कॉन्फिडेंस के दम पे आप निकालोगे। मुझे लगता है कि प्रैक्टिस को कई बार लोग लाइक, आप लोगों ने बहुत अच्छे से अपना निभाया धर्म, उसको बहुत अच्छे से किया है और आई एम रियली हैप्पी। हम लोग को बहुत वही चर्चा कर रहे थे कि एटलीस्ट हमें पता है, बहुत सी चीज़ें हम लोगों ने देखी, जैसे डोर कटर मैं भी बहुत दिनों बाद देख रहा था आपका, जो आप कर रहे हैं या अपन वुड कटर रखे हैं, कोई चीज़ कर रहे हैं जो भी अपन जैसे रेस्क्यू करते समय ले जा रहे हैं घायल को या मृतक को निकालना पड़ रहा है, तो उसके सबके जब आप करते रहिएगा तो वो कॉन्फिडेंस बना रहेगा, जिसको बोलते हैं ना